जैसे कहते हैं बार बार छसका होता है, बलगम हो जाता है, खांसी होती है, उसके लिए क्या करना है, अदरक का रस निकालना है आपको। 1 चम्मच निकाल लिया, उसमें 1 चुटकी नमक डाल दो। अब उसको थोड़ा गर्म करो, हल्का निवाया सा हो जाए ना, तब उसको पी लिया। दिन में 3 बार ऐसा करना है, ठीक है। और कभी कभी स्वेलिंग हो जाती है, इन्फ्लेमेशन हो जाती है यहाँ पे गले में, तो सिकाई करनी है आपको इसकी, ठीक है। सिकाई रुई से कर सकते हो, या आपके पास कोई हीटिंग पैड हो ना, उससे कर लिया करो। और ठंडा पानी बिल्कुल नहीं लेना है। और इवन जो आपका पानी ना आरओ का, उसको भी गर्म करोगे, वो भी कच्चा ही पानी समझे ना, उसको गर्म करोगे, उबालोगे, जब ठंडा करके टोकरी में डाल के तब उसको ले सकते हो। ये आपको जरूर करना है। और कोई ठंडे फल भी खाने तो गर्म पानी में डाल के उसको थोड़ा गर्म करके उसके बाद लेने हैं, इस तरह से। नहीं सेब खा लिया तो यार ठंडा लगेगा, दिक्कत आएगी आपको। ये उपाय करो, ठीक हो जाओगे। बाकी शुगर की दे रहा हूँ मैं।